क्या आपने कभी सोचा है कि एक आम सी जमाई भी जिंदगी को खतरे में डाल सकती है? बर्तानिया में 36 साल हेली ब्लैक के साथ बिल्कुल ऐसा ही हुआ। गैर मुल्की खबर रिसाई इदारे के मुताबिक हेली सुबह के वक्त अपनी बेटी को दूध पिलाने उठी थी, जहां बेटी को जमाई लेते देखकर वो खुद भी जमाई रोक न सकी, लेकिन ये जमाई इनके जिंदगी के लिए खतरा बन गई। हेली ने बताया कि जमाई लेते ही इनके जिस्म में करंट सा दौड़ गया और इनका बाजू अचानक मफलूज होकर हवा में मुअल्लक रह गया। फौरी तौर पर एम्बुलेंस बुलवाई गई और हेली को अस्पताल मुंतकिल किया गया। इब्तदाई तौर पर डॉक्टर्स भी वजह न समझ सके, ताहम स्कैन से मालूम हुआ कि जोरदार जमाई लेने के दौरान हेली की गर्दन के C6 और C7 हड्डियां अपनी जगह से सिरक गई हैं। डॉक्टर ने इस वाक़े को इंतहाई नायाब करार दिया और कहा कि हेली के जिंदा बचने के इम्कानात सिर्फ 50% थे। फौरी ऑपरेशन किया गया और खुशकिस्मती से इनकी जान बच गई। 6 माह तक व्हील चेयर पर रहने के बाद हेली अब मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो चुकी हैं। सेहतयाबी के बावजूद हेली का कहना है कि वो आज भी जमाई लेते हुए घबरा जाती हैं और अक्सर गर्दन, कमर और बाजुओं में दर्द महसूस करती हैं। ये हैरत अंगेज वाकया हमें यह बताता है कि इंसानी जिस्म कितना नाजुक है और कभी कभी मामूली सा अमल भी बड़े हादसे का सबब बन सकता है।